हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल योर्स BFF बेस्ट फ्रेंड फॉर एवर। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए फार्म नेचुरल के हनी का रिव्यू लेकर आई हूँ। ये एक तुलसी हनी है। ये हनी काफ़ी इफ़ेक्टिव है। ये कोल्ड एंड कफ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आजकल जैसे कि आप सभी जानते हैं, कोरोना चल रहा है और वायरल फीवर का भी सीज़न चल रहा है। तो कोल्ड एंड कफ़ तो मोस्टली सबको हो ही जा रहा है। तो अगर आप इस हनी को रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपको कोल्ड एंड कफ़ की प्रॉब्लम नहीं होगी। ये हनी काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो ये इस तरह के कंटेनर में आता है। ये शीशे का कंटेनर है, ग्लास जार। तो यहाँ पे इन्होंने अपने प्रोडक्ट में मेंशन किया है कि इनका जो हनी है वो रॉ है, अनप्रोसेस है, अनहीटेड है, एंटीबायोटिक फ्री है, मेडिकल है, आयुर्वेदिक है, ट्रेडिशनल है, नेचुरल है और नो एडेड शुगर। इनके हनी में शुगर ऐड नहीं किया गया है। इसका जो नेट वेट है वो 700 ग्राम है, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है। इसकी जो MRP है वो 499 रुपीज़ है, पर मैंने इसे अमेज़ॉन से परचेज़ किया था तो ये मुझे पड़ा था 439 रुपीज़ का। इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली इस प्रोडक्ट से पहुंच सकते हैं और इसे परचेज कर सकते हैं। इसमें विटामिन B2, B3, B5, B6 है। इसमें पोटेशियम है, इसमें विटामिन C है, इसमें कैल्शियम है, इसमें जिंक है, इसमें आयरन है और इसमें मैग्नीशियम भी है, जो हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। आप इस हनी को वाइट शुगर के रिप्लेसमेंट की जगह भी यूज़ कर सकते हैं। अब आइए अब इसके बेनिफिट्स के बारे में जान लेते हैं। ये आपको फिट रखता है, ये आपको ग्लोई स्किन देता है, ये आपके फैट को कंट्रोल करता है, ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेंटेन करता है, फाइट अगेंस्ट कोल्ड एंड कफ, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया ये कोल्ड और कफ के अगेंस्ट फाइट करता है। ये डाइजेस्टिव डिसऑर्डर को भी मेंटेन करता है। तो इस हनी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसमें किसी भी तरह का आर्टिफिशियल फ्लेवर ऐड नहीं किया गया है, ना इसमें शुगर ऐड किया गया है, ना इसमें कलर ऐड किया गया है। तो मैं आपको इसे ओपन करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल प्योर और क्लियर हनी है, जैसे कि आप देख रहे हैं। इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा है। अगर आपको कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम है और कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है तो आप इस हनी को ज़रूर ट्राई करें। ये हनी काफ़ी अच्छा है और काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। ये थी मेरी रिव्यू इस प्रोडक्ट के बारे में। अगर आपको मेरी रिव्यू पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहें। ये प्रोडक्ट इंडिया में बनाया गया है। See you on my next video. Till then, bye bye.